दोस्तों पराली नूं ना जलाओ, पराली तो नफ़ा कमाओ, ये पिछले कई सालों तो सरकार कहती आ रही हैगी है। तो मेरे नाल अज इत्थे मैं एग्रोटैक चंडीगढ़ दे विच इत्थे हाँ और कंपनी रेडलैंड्स दे हैगी है जी, तो कोयंबटूर दी कंपनी हैगी है, इन्हों ने भी एक मशीन तैयार की हुई है जी, बेलर हैगा जी। तो मैं मिलाना जी तुहानूं। हाँ जी, आपका शुभ नाम सर क्या है जी? सुनील कुमार, रेडलैंड में मैं सीनियर मैनेजर नॉर्थ इंडिया हूँ। हाँ जी। और हम लोग नॉर्थ इंडिया में एक मशीन लॉन्च की है अभी पिछले 4 महीने से। इसका नाम है जी राउंड स्ट्रा बेलर 1211। अच्छा। ये क्या करता है कि जो कंबाइन से जो फसल कटती है उसके जो अवशेष बच जाते हैं नीचे, उस अवशेषों को उठा के कंप्रेस करके अंदर और पीछे जो है गट्ठा निकाल देता है। मशीन जो है गट्ठा निकालती है 32 से 36 केजी का, और 1 घंटे में 40 से 50 गट्ठे निकाल देती है। 1 एकड़ मतलब 1 से 1.5 घंटा लेती है। और इसमें मशीन किसानों के लिए काफ़ी हितकारी है, क्योंकि जो गट्ठा है उसके बाद गट्ठे का जो यूज़ है उसको डेयरी फार्मिंग में एज ए कैटल फीड कर सकते हैं। जो कुछ पेपर इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पे भी सप्लाई जा सकती है इसकी। पैकिंग की जो इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पे इसका काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। फिर जो कुछ आजकल एथेनॉल गवर्नमेंट काफ़ी प्रोसेस कर रही है, काफ़ी प्रावधान कर रही है, अभी सब्सिडी दे के इसको काम स्केलिंग पे करेंगे, तो उसमें भी इसका काफ़ी उपयोग हो सकता है। तो किसानों के लिए बहुत लाभकारी मशीन है। इसमें क्या है कि फसल अगर जो नहीं अब से वो जलाएंगे इसको पराली को, तो उसके काफ़ी लाभ मिलेंगे। मतलब उसकी मिट्टी की जो उर्वरकता है वो बढ़ती रहेगी, मतलब उसकी उपजाऊ शक्ति बनी रहेगी। तो ये है सर इसका। सर जी, इसके जब गट्ठे हैं, हाँ जी, हाँ जी, तो ये बिकते भी हैं जी? हाँ जी। तो ये क्या भाव बिकते हैं ये सर एक्चुअली एरिया वाइज अलग अलग है। 160 रुपये क्विंटल। ठीक है जी। ये आराम से बिक जाते हैं। यहाँ जो रेट है, यहाँ किसानों से ये लोग उठाते हैं 130 से 160 तक जाता है। वो एक्चुअली क्या है, अभी सीजन नहीं है मान लो, तो वो 130 रुपये मिलेंगे। बरसात के सीजन में अगर किसान ने इसको स्टोर कर लिया, हाँ जी, तो वो 160 तक जाता है इसका। बिल्कुल। 1 एकड़ से कितना निकलेगा जी? ये 60 से 80 गांठे 100 गांठे तक निकल जाती है। वो डिपेंड करता है पैडी केड़ी लगाई या भाई गांठ का वेट कितना सर? 30 से 32 केजी, 32 से 36 केजी आएगा। दैट मीन्स हाँ जी, 32 into 60। हाँ जी, 60 would be 1800 हो गया। 1800 केजी का मतलब वो 18 क्विंटल सर। हाँ जी, 18 क्विंटल हो गया। हाँ जी, 18 क्विंटल का आप लगा रहे हैं कि 130 मिनिमम लगा लो। 130 ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਵੀ ਇੱਥੇ 130 ਰੁਪਏ ਚੱਕਦੇ ਹੈਗੇ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਵਿਕਦੀ 160 ਹੈਗੀ ਹੈ। ਔਰ ਹਲਕਾ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆ ਮੋਹਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 2 ਪਲਾਂਟ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਜੀ ਬਿਜਲੀ ਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇੱਕ ਡੇਰਾਬੱਸੀ ਸਾਡੇ ਬਠਿੰਡੇ ਲੱਗਿਆ ਨਾ। ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਲੋਟ ਵੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮਲੋਟ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ, ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਸਾਰਾ ਪਰਾਲੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ। ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਪਲਾਂਟ ਲੱਗ ਜਾਣ ਤਾਂ ਆਸਾਨੀ ਹੋਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜੀ। ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਗੱਠ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣ ਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ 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 ਬਿਲकुल। 3,60,000 प्लस GST वाला ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ट्रैक्टर रिक्वायरमेंट 35 HP का ट्रैक्टर चाहिए। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਲ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ ਮਿੱਟੀ ਜਾਂ ਰੇਤਾ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ? ਜਿੱਥੋਂ ਜੋ 100 ਕਿਲੋ ਦੀ ਹੈ। हाँ जी, 4-5 ਰੇਤਾ ਮਿੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। हाँ जी, बड़ा अच्छा सवाल पूछा जी। इत्थे कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀ ਜਾਂ ਰੇਤੇ ਦੀ ਮਿਕਦਾਰ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ? ਆਪਾਂ ਕੁਝ नहीं इसमें ਉਹ ਇਨਕਲੂਡ ਸਾਰਾ कुछ नीचे ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ नीचे 30 से मतलब 32 से 36 केजी की गांठ बनाएगा सर ये। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि किसी ज़माने में मेरी फैक्ट्री होती थी किस चीज़ की सर? बृहस्पति जी की। अच्छा, 6 टन का बॉलर था। वहाँ लोग पराली जलाते थे, लेकिन हमारे बॉलर में हमारा वो बैपको बॉलर था, वैसे 4-5 होते ओके, हम जलाते थे। जो यहाँ पर ये जलेगी इन क्वान्टिटी गुड क्वान्टिटी। इनमें जो मिट्टी होती है मिट्टी में भी रेते की क्वान्टिटी ज़्यादा होती है। जब ये जलती है वो पाइपों के ऊपर वो गिलास बन जाता है, शीशा।